आज हम लोग आए हैं तुर्रा वाटरफॉल में, जो कि देखने में बहुत ही सुंदर लगता है। और साथ में मेरे भाई भी लोग आए थे जो कि उतर रहे थे, और उतरने में लग रहा था कि दांत टूट जाए, जो कि 100 फीट नीचे है झरना। जो कि किसी तरह हम लोग झरना में पहुंच गए और पहली बार आए थे, जो कि देखने में बहुत ही सुंदर लग रहा था। इसके बाद हम लोग नहा रहे थे और नहाने में बहुत ही आनंद आ रहा था। और नहाने में बहुत ही मजा आ रहा था। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिए, कमेंट करिए।